और ही इसमें जो प्रॉब्लम आ रही है गियर बॉक्स आवाज़ की प्रॉब्लम है, जो कि इसमें कचरा वगैरह आ रहा है। हमने देखा है गियरों में बदलते वक्त इसमें जो है बेरिंग वगैरह टूटने के कारण इसमें से निकल रहे हैं, तो खोला जा रहा है। और हमारे साथ गाड़ी वाले भी हैं जो बहुत सारे हैं, और ये एक बार बताएंगे, एक बार में बता दीजिए क्या प्रॉब्लम है आपकी गाड़ी में। हेलो सर, मैं दिल्ली से आया हूँ। मेरे बॉक्स में आवाज़ आ रही है क्लीच दबाने पर घर घर की, इसलिए चेक कराने आया हूँ। तो इस गियर बॉक्स को खोल के देखते हैं और खोलने के बाद में आपके सामने है। ठीक है, सफाई कर लेते हैं। ठीक है, अब इसे लॉक करेंगे, लॉक करके इन्हें खोलेंगे। पड़ेगा नीचे वाला, क्योंकि जो शिफ्टिंग है शिफ्टिंग रोड को निकालने के लिए ये भी खोलना पड़ेगा हमें। ठीक है, तो हम ये दोनों को खोलेंगे। फिर उसके बाद साथ चला जाऊँगा मैं। ये भी हमने खोल लिया है। ये लंबा होता है इसके लिए नीचे वाला। ठीक है दोस्तों, इसे शिफ्टर बोलते हैं। और अब हम इसको डबल लॉक में फंसाएंगे। मेरे पास आया, इन्हें खोलने के लिए हमें डबल लॉक की ज़रूरत पड़ेगी। डबल लॉक कैसे करते हैं, हमने एक गियर से डाल दिया और दूसरा हम यहाँ से डाल देंगे। ये हो गया डबल। कोई नहीं भेज दी, ठीक है, कोई भरोसा नहीं है भाई। अब ये घूमेगी नहीं। नहीं, गाड़ी में जैसा होगा ऐसे ही होगा। ठीक है दोस्तों, ये लॉक हमने खोल लिया और ये बोल्ट भी खोल लिया। ये डबल लॉक करके खोला है। यहाँ की पिन भी निकाल ली और निकाल करके ये 5वां गियर है। ये आपको कौन है। अब इन बोल्टों को खोलेंगे।
ठीक है दोस्तों, जो खोला है और खोलने के बाद जो टूटा हुआ निकला है जिसकी वजह से आवाज़ थी वो था ये बेरिंग, जो कि यहाँ पर लगा होता है। इसे कहते हैं मेन शाफ्ट। मेन शाफ्ट है और मेन शाफ्ट की ये बेरिंग बिल्कुल टूटा हुआ निकला है आपके सामने। इसकी वजह से जो शोर था, जो आवाज़ बन रही थी, वो इसी की वजह से बनी थी। अब ये बेरिंग चेंज करेंगे और चेंज करने के बाद गाड़ी आपकी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। और इससे ख़तरा भी था, अगर ये बिल्कुल टूट जाता तो भी नुकसान था। ठीक है दोस्तों, अब ये बेरिंग को जो चेंज करने ठीक है दोस्तों, तो सफाई का काम स्टार्ट कर दिया है। सामान भी आ गया है और जो है सफाई का काम स्टार्ट कर दिया है। क्लच प्लेट वगैरह दिखा दूँगा तो भी क्लच प्लेट वगैरह जो है सारी सामान आ गया है। तो इसकी सबसे पहले अच्छे से सफाई करनी थी। सफाई के बाद जो है सामान को असेंबल करेंगे। ठीक है दोस्तों, जल्दी सफाई जो है कर लेते हैं इसकी। बहुत ज़्यादा गंद है इसमें, क्योंकि सफाई बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये सब देख रहे हो तेल में गंगा नहा के आया है ये, तो इसकी सफाई जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सफाई करके तो ये बात बनेगी। पता भी नहीं चल रहा है इसके सारे सुराख बंद है, मिट्टी इतनी है। ये देखो क्या हालत हो रही है इसकी। ये वाली इसकी सील भी लीक है, एक्सल वाली सील भी इसकी चेंज रहेगी। ये जब भी इसका वजह नहाना बंद होएगा, इसका मिट्टी में नहा रहा है ना ये। अब कुछ भैया पहले से फ़र्क है, बहुत ज़्यादा गंदा हो रहा था और 2-3 लीटर इसमें पेट्रोल लग गया, डीजल लग गया भैया। ठीक है, इसकी सफाई जो है दूसरे वाले पीस की भी सफाई करेंगे। इसकी भी सफाई काफ़ी 90% तक सफाई हो चुकी है। और दूसरे वाला पीस इसका ये रखा, ये बहुत ज़्यादा गंदा है, ये इसकी सफाई करेंगे और फिर इसकी सफाई करते हैं। ये बहुत ज़्यादा गंदा है, इसमें सारा जो है गंद की सफाई करेंगे और सफाई करने के बाद फिर असेंबल करेंगे इसमें। तो हमने सामान जो मंगा लिया है, सारा सामान आ गया है और हमने इसकी सफाई भी कर ली है। ये जितना भी सामान है ये दिखा दो, सारा सामान देखो, ये सब की सफाई कर ली है। ये रहो बाकी सामान हो रहा सारा ट्रे में। और जो बैरिंग की बात चल रही थी, जो टूटा हुआ बैरिंग था, इसे दिखा, जो बैरिंग था टूटा हुआ वो ये रहा, ये हमने मंगा लिया है दूसरा। ठीक है दोस्तों, और अब इसे फिटिंग की तैयारी कर रहे हैं। सफाई हमने कर ली है। ठीक है दोस्तों, जो बैरिंग था, बैरिंग की लोकेशन कल दिखाई दी थी। मेन शाफ्ट है, इनपुट शाफ्ट, और इनपुट शाफ्ट का ही बैरिंग है और ये यहाँ पर हम इसे लगाएंगे। ठीक है दोस्तों, इसे आप लगा लेते हैं। आसानी से ही निकलता है, आसानी से ही मिल जाएगा। थ्री 3 तो ये जो है लग गया है बिल्कुल आसानी से। 3 अब इसे आसानी से लगाएंगे। स्टोन जो है यहाँ पर लगाएंगे। लगी 3
दोस्तों, अब फिटिंग की तैयारी है। अब फिटिंग जो है करते हैं। कर दे। ठीक है दोस्तों, बड़े आराम से लगा है, कोई दिक्कत नहीं आई है। अगर चाहो तो थोड़ा बहुत ऑयल वगैरह इसमें डाल सकते हैं और डालना भी चाहिए। ठीक है, अब काम करते हैं शिफ्टिंग का। ये शिफ्टिंग रॉड है, अब इन्हें उठाएंगे। शिफ्टिंग रॉड ये है, थ्री। दोस्तों तीसरी रॉड का इस्तेमाल करेंगे। इसका इस्तेमाल करेंगे। आपको जियो कर 3। ये इसकी बैक गियर का सिस्टम है। इसको यहाँ लगाना होता है ऐसे। ये इसकी दोनों बोल्ट लगे। दोस्तों बैक गियर की जो डायरेक्शन है, जो बाहर से बोल्ट लगता है लोग, वो इसकी डायरेक्शन इसके सामने कर लेनी चाहिए। इसके सामने आएगी तो जो आने वाली जो इसके ऊपर जो कवर लगेगा वो आसानी से लग जाएगा। इसलिए इसकी डायरेक्शन यहाँ होनी चाहिए, ये ठीक है। इस पर आप कवर लगाएंगे इसके ऊपर का बॉन्ड लगा करके। 3। ये इसका एक बेरिंग है, यहाँ पर लगता है, ठीक है। इसमें थोड़ा ऑयलिंग कर लेते हैं। ये सील भी चेंज करनी पड़ेगी। ये सील भी जो लीक थी।
स्टैंड ले लो तुम। हाँ। कर दी। कर दी। लीजिए उसको कर। हो गई। अब 5वें गियर की तैयारी करेंगे। 5वें गियर की स्टार्टिंग यहाँ से कर ली है हमने, ठीक है। थोड़ी सी इसे उठा देंगे। दे। कर दे। अब तकरीबन गियर बॉक्स जो है बन चुका है। ठीक है ना, इसका लॉक लगाएंगे। इसका ये वाला जो लॉक है और इसे यहाँ लगाते हैं, ठीक है। बोल्ट टाइट करना है और ऐसे ही करना है जैसे हमने डबल गियर में टाइट करा था। डबल गियर लगा करके यहाँ से डबल गियर लगाएंगे और तब जा कर के बोल्ट टाइट करेंगे। और इसको लॉक करेंगे जैसे ये था। ठीक है दोस्तों, वर्ल्ड कप की तैयारी आ गई है, ये हमारे हाथ में आ गया। भाई मैंने अभी तो मना करी है, ये मेरा कोई ऑर्डर नहीं था। ये वही बोल्ट है दोस्तों जिससे हमने बताया था कि वो डायरेक्शन सीधी रहनी चाहिए। वही बोल्ट है ये बैक गियर की शाफ्ट का। पहले गियर बॉक्स तो 4 बोल्ट जो मंगाई थी हमने इसी, दोस्तों बारी आ गई है इनकी, जो कि ये गियर को शिफ्ट करने में आसान करती हैं। गोलियां की तो इन्हें डाल देते हैं 1 और ये 2 और ये 3, ठीक है। और जो लॉन्ग वाली है, बड़ी वाली है, वो बीच में आएगी और जो छोटी हैं वो साइडों में आएगी, ठीक है दोस्तों। इनमें हम थोड़ा जो है
3 बॉन्ड का इस्तेमाल करेंगे लीकेज के लिए। ठीक है दोस्तों, ये बॉन्ड मैंने इसलिए लगाई है लीकेज के लिए। ये लो भैया, ठीक है, इन्हें टाइट कर देते हैं बस 14 की दिए। ठीक है दोस्तों, अब शिफ्टर का टाइम आया है और हम न्यूट्रल पोजीशन पे लगाना है। इधर से देखा, ये है न्यूट्रल, ये न्यूट्रल पोजीशन पे हमें लगाना है। तीनों जो रॉड हैं ये बराबर होनी चाहिए, ठीक है। और ये वाला पोजीशन इधर आना चाहिए। ये शिफ्ट को रोकने के लिए है। ऊपर 14 का है और नीचे दोस्तों 12 का। ठीक है दोस्तों, जैसे कि मैंने दिखाया है आपको वीडियो में गियर बॉक्स को असेंबल करा है, तो वीडियो ज़्यादा लंबी ना बने, आप बोर ना हो। तो कहीं पे मैं कोई बोल्ट टाइट कर रहा हूँ तो जाहिर सी बात है, तो आप समझ गए होंगे, जल्दी बनाने के लिए ये सब होता है। और जैसे कि मैंने असेंबल करा है, अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, कमेंट करें और दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। थैंक यू दोस्तों।